इस वीडियो में दी हुई जानकारी केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। दिस वीडियो इज ओनली एंड ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस। सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी यानी कि बिना बलगम वाली खांसी जिसे नॉन प्रायोरिटी कफ भी कहा जाता है। यानी कि ड्राई कफ किन कारणों से होता है, ड्राई कफ के लिए कौन से सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है और ये सिरप्स का डोज से डोसेस कितना होना चाहिए और ये सिरप्स के अंदर क्या क्या इंग्रीडियंट्स रहते हैं और किस प्रकार काम करता है। तो ड्राई कफ के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किया फिर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं। ड्राई कफ जिसे सूखी खांसी यानी कि बिना बलगम वाली खांसी भी कहा जाता है या फिर नॉन प्रायोरिटी कफ भी कहा जाता है। ड्राई कफ किन कारणों से होता है, यानी कि आपको एलर्जी, पॉल्यूशन, डस्ट, ड्राइनेस इन ट्राइसिया यानी कि श्वास नली में ड्राइनेस होना, थ्रोट इन्फेक्शन होना, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होना या फिर वायरल इन्फेक्शन के कारण आपको ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी होती है। अगर आपको सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ है तो इन सिरप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि एस्कोरिल डी प्लस, आस्ताकाइन डीएक्स, क्रेलिंटस, चेरिकोप या एम्ब्रोलाइड डी सिरप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि जिस सिरप्स में डी प्लस या डीएक्स या डी होता है वो ड्राई कफ से आराम दिलाता है, यानी कि सूखी खांसी से राहत देता है। या फिर इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स रहता है वो है क्लोरोफिनामिस मिलेट्स, फिनालेपिन हाइड्रोक्लोराइड, डेक्स्ट्रोमिथोप्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप रहता है, यानी कि जिसके अंदर ये इंग्रेडिएंट्स रहते हैं वो ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी से राहत देता है। ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के सिरप्स के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स रहते हैं यानी कि डेक्स्ट्रोमिथोप्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड्स, क्लोरोफिनामिस मिलेट्स और फिनालेपिन हाइड्रोक्लोराइड वो किस प्रकार काम करता है, यानी कि हाउ टू वर्क्स। डेक्स्ट्रोमिथोप्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनालेपिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफिनामिस मिलेट्स जो कि सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ से आराम दिलाता है। फिनालेपिन से बंद नाक खोलने वाली दवाई यानी कि नेजस डिकंजेशन है जो छोटी रक्तवाहिका को चकरा करके बंद नाक की समस्या से आराम दिलाती है। क्लोरोफिनामिस मिलेट्स एक एंटी एलर्जिक से जो एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी गिरना, छींक आने की स्थिति से राहत पहुंचाता है। डेक्स्ट्रोमिथोप्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड से कफ सप्रेशन से जो ब्रेन में कफ के सेंटर को कार्य को कम करके खांसी से राहत देता है। इस सिरप्स का डोज और डोसेस की बात करें तो सिरप्स का डोज और डोसेस आपकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एज कितनी और वेट कितना है और इसका डोज और डोसेस आफ्टर मिल जाता है, यानी कि सिरप्स को खाना खाने के बाद दिया जाता है। तो इस सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। अगर आप इसको कंटिन्यू बेस पे इस्तेमाल किए जा रहे हैं यानी कि अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल नहीं रही, कंटिन्यू बेस पे इसका सेवन किए जा रहे हैं तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। यानी कि सिरप्स का अगर आप ओवरडोज लेते हैं तो इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। साइड इफेक्ट में आपको हो सकता है आपको मिचली आना, उल्टी होना, भूख में कमी होना या फिर हेडेक होना, तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने मिल सकते हैं। तो इस सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। अगर आपको सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ है तो एस्कोरिल डी प्लस, आस्ताकाइन डीएक्स, ग्रीलिंटस या चेरिकोप या एम्ब्रोलाइड डी सिरप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर इन सिरप्स में डी या डी प्लस या डीएक्स या डी होता है तो वो ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी से राहत देता है और इसके अंदर वो इंग्रेडिएंट्स रहेगा क्लोरोफिनामिस मिलेट्स, फिनालेपिन हाइड्रोक्लोराइड और डेक्स्ट्रोमिथोप्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड रहता है, वो सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ से आराम दिलाता है। ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के बारे में कुछ भी डाउट हमारे कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिया है वहां पर बताइए। ड्राई कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पस और नॉलेज के लिए था। कोई भी सिरप्स या ड्राई कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें।